अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, क्या आपका मालूम है कि दुनिया के भी रंग होते हैं? जैसे कि आपने देखे होंगे कलर होते हैं, ठीक है? इसी तरह दुनिया के भी रंग होते हैं, कलर होते हैं। जब इंसान अंदर से खुश होता है, तो वो कलर हमें नज़र आते हैं। हर रंग हमें अच्छा लगता है, ठीक है? जितना इंसान ज़्यादा खुश होता है, वो कलर ज़्यादा हमें वो वाज़ेह नज़र आता है। हर चीज़ में हमें खुशी महसूस होती है, ठीक है? लेकिन जब इंसान अंदर से बुझा होता है, ठीक है? उदास होता है, यानी कि नाखुश होता है, तो टेंशन में होता है, तो जो दुनिया के रंग है ना, उसको वो नज़र नहीं आते। जो दुनिया के रंग है ना, वो फीके पड़ जाते हैं। तो खुश रहा करें, ताकि अल्लाह ताला की जो नेचर है ना, उसमें आपको अल्लाह ताला के जो कलर है ना, वो आपको नज़र आए, नेमते नज़र आए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।